والنار للملحدين والمنافقين والكافرين والعاصين وصلى الله على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد سلام وعلى آله الأطيبين الأنجبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين لا سيما بقية الله الأعظم في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون اللهم صل على محمد وآل محمد अशर मजालिस जो अंजुमन अब्बासिया के ज़रिए तमाम गुज़िश्ता चंद बरसों से होता चला आ रहा है, आज सन 1445 ईस्वी की माह मुहर्रम 20 तारीख है और अशर मजालिस की आखिरी मजलिस है। रब करीम की बारगाह में दुआ करूँ तमाम हम सब के मुश्तरका खदमात आला को अपनी बारगाह में शरफ कबूलियत इनायत फरमाए और आइंदा बरसों में भी मजलूम करबला इमाम हुसैन का तस्करा करने वालों में हमें करार। बड़ी फजीलत है मजालिस आज़ाए सरकारे सैयद सौदा इमाम हुसैन की और ताकीद भी है मुख्तलिफ अइम्मे अतहार अलैहिस्सलाम ने इमाम मजलूम करबला की मजालिस अज़ा का एहतमाम किया है, अपने चाहने वालों को खास ताकीद की है। बाज़ अइम्मे अतहार ने रकम मुय्यन की है, वसीयत की है कि मेरे जद्द मज़लूम इमाम हुसैन की मुसीबत का तस्करा करते रहना। एक रिवायत आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, ये रिवायत इब्न अब्बास से है। मोतबर मनाबे में इस रिवायत को उलमा ने नक़्ल किया है। इब्न अब्बास फरमाते हैं وَإِذَا بِجِبْرَئِيلَ الْأَمِينِ هَبَطَ مِنَ الرَّبِّ الْجَلِيلِ وَقَالَ يَا مُحَمَّدُ الْعَلِيُّ الْأَعْلَى يُقْرِئُكَ السَّلَامَ وَيَخُصُّكَ بِالتَّحِيَّةِ وَالْإِكْرَامِ جناب ابن عباس کہتے ہیں کہ جناب جبرائیل امین پیغمبر اکرم کے پاس آئے اور آنے کے بعد نبی اکرم سے فرماتے ہیں اے پیغمبر خدائے عز و جل نے آپ کی خدمت میں اپنا تحفہ سلام تحفہ درود تحفہ صلوات روانہ کیا ہے اور یہ ارشاد خداوندی ہے آپ سے فبعزتی و جلالی انی لأخلق لفاطمہ شیعتا طاہرین مطہرین۔ پروردگار کا پیغام ہے اے محمد مجھے اپنی عزت و جلالت کی قسم میں تمہاری بیٹی فاطمہ کے لیے شیعوں کو پیدا کروں گا جو خود بھی طاہر ہوں گے اور جسے چاہیں گے وہ پاکیزہ بنا دیں گے۔ طیب و طاہر شیعوں کو پیدا کرنے والا ہوں تمہاری بیٹی فاطمہ کے لیے۔ ان شیعوں کے صفات اور خصوصیات کیا ہوں گے؟ ینفقون اموالہم فی عزاء الحسین۔ یہ شیعہ وہ ہوں گے جو عزائے حسین میں اپنا مال خرچ کرنے والے ہوں گے۔ اپنی نامی المؤمنین نے اپنے شیعوں کے علامات کو بیان کیا، شیعہ تو نا ہمارا شیعہ وہ ہے
المتحابون فی ولایتنا, جو ہماری ولایت و مبتک کی راہ میں ایک دوسرے سے محبت کرنے والا, المتبادلون فی ولایتنا, جو ہماری ولایت کی راہ میں خرچ کرنے والا. یہ خرچ کبھی مالی ہو سکتا ہے کہ انسان مالی اعتبار سے راہ ولایت اپنے آپ کو آگے بڑھا دے, کبھی مسلم کمار بن کر کے اپنی جان کو راہ خدا میں قربان کر دے, شہادت کا درجہ حاصل کر لے. خدا بندے کریم نے پیغمبر اکرم کے پاس جناب جبرائیل کو بھیجا. جبرائیل امین نے آنے کے بعد پروردگار کا پیغام سنایا کہ خدا اپنی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہے کہ میں تمہاری بیٹی فاطمہ کے لیے شیعوں کو پیدا کروں گا جو طیب و طاہر ہوں گے, جن کا امر یہ ہوگا کہ جو یقون اموال ہوں کی ادا حسین ہے. واہ واہ, خدا نے راہ حسین میں خرچ کرنے کا جذبہ پایا جائے گا. وہ ارواحهم على زیارته, صرف مال نہیں خرچ کریں گے بلکہ ان کی روحیں تڑپتی ہوں گی کہ کس طرح وہ زیارت حسین. واہ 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 واہ, انسان کے لیے آرزو ہے, غریب سے غریب انسان ہو, امیر سے امیر انسان ہو, انسان یہی کوشش کرتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو زندگی میں ایک بار, یہی وجہ ہے کہ فرمایا من اراد اللہ به الخیر قذف فی قلبه حب الحسین وزیارته, ومن اراد اللہ به السوء قذف فی قلبه بغض الحسین وزیارته. جب اللہ کسی کے ساتھ نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے دل میں محبت امام حسین اور زیارت امام حسین کو ڈال دیتا ہے, اور جب کسی کے ساتھ اللہ برائی کا ارادہ کرے تو اس کے دل میں بغض امام حسین اور بغض زیارت امام حسین کو ڈال دیتا ہے. شیعہ کون ہوں گے جو راہ حسین میں خرچ کرنے والے ہوں گے؟ یہ شیعہ کون ہوں گے جن کی روحیں تڑپتی ہوں گی کہ وہ زیارت حسین کے لیے سفر کرے گا؟ وَيَسْبِقُونَ الدُّمُوعَ, ان شیعوں کی علامت کیا ہوگی؟ آواز قدرت ہے, یہ راہ حسین میں اپنے آنسوؤں کو بہاتے ہوں گے. وَيُقَلِّلُونَ الْحُجُورَ, نام حسین پر یاد حسین میں ان کی نیند کم ہو جائے گی. عام زندگیوں سے ہٹ کر کے ہماری زندگی کا نظام الاوقات ہو جاتا ہے, کھانے کا ٹائم بدل جاتا ہے, سونے کا ٹائم بدل جاتا ہے, ٹائم بدل جاتا ہے. آواز قدرت آئی کہ شیعہ وہ ہوں گے کہ جو آنسو بہاتے ہوں گے نام حسین پر, تو یاد حسین میں اس حد تک مصروف اعضا رہیں گے کہ ان کی نیندیں کم ہو جائیں گی. وَيُقِيمُونَ عَزَاءَهُ فِي مَجَالِسِهِمْ, یہ اپنی مجالس میں اپنی بس میں عزائے امام حسین کا اہتمام کرنے والے ہوں گے. اس کے بعد لَيْسَ لَهُمْ مِنْ ذَٰلِكَ رُجُوعٌ, سے پلٹنے کا کوئی ان کے پاس موقع نہیں ملتا. اس کے بعد فرماتے ہیں الا ومن انفق درهما على عزائه وزيارته, اے پیغمبر آگاہ ہو جاؤ, جو شخص نام حسین پر عزاء امام حسین کی راہ میں ایک درہم خرچ کرے, تاجرت له الملائکہ الى يوم القيامه, کیا کہنے بابا بابا, قیامت تک ملائکہ اس کے لیے خدا کی بارگاہ میں تجارت کریں گے. ہم تجارت کریں ممکن ہے نقصان ہو جائے, ہم اگر بزنس کریں ہو سکتا ہے کہ ہمارا بزنس خراب ہو جائے, لیکن اگر ملائکہ ہماری طرف سے تجارت کرنے لگے تو اس میں نقصان کا کوئی چانس ہی نہیں ہے. تاجرت له الملائکہ الى يوم القيامه, قیامت تک ملائکہ تجارت کریں گے. فیما ينفقه, جو اس نے خرچ کیا, ویعطی بکل درہم سبعین حسنا وبنى الله له قصرا في الجنہ, ہر درہم کے عوض 70 نیکیاں نامِ اعمال میں لکھی جائیں گی, اور ہر درہم کے عوض جنت میں ایک گھر اللہ عطا کرنے والا ہے. یہ پر بات آج کر دوں, دیکھیے ظاہر ہے حدیث ایسی ہے کہ ہمیں بھی خوشی محسوس ہوتی ہے, آپ کو بھی ہوتی ہے, لیکن حقیقت میں یہ حدیث اوور ٹائم بتا رہی ہے. دو چیزیں ہوتی ہیں, جنہوں نے نوکری کی ہے یا جنہوں نے گلف دیکھا ہے, سعودی اور دبئی کا سفر کیا ہے, یا ہمارے جوان اس بات کو محسوس کر سکتے ہیں, آفس ٹائمنگ ہوتی ہے 8 گھنٹے کی,
लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि काम ज्यादा हो जाता है तो इस ऑफिस का मैनेजर मालिक कहता है ओवर टाइम करो, और उस मौके पर इम्प्लॉय को यह गाड़ी दी जाती है कि अगर फर्ज कीजिए आप ऑफिस टाइम में हर घंटे का 100 रुपया मिलता है तो ओवर टाइम में 200 रुपया मिलता है। समझो कीजिएगा मेरे, ऑफिस टाइम जो ड्यूटी टाइम है उसमें 1 घंटे का 100 रुपया, लेकिन ओवर टाइम जब इंसान करता है तो 100 नहीं 200 रुपया। ये अहादीस जो बयान कर रही है कि अगर कोई इंसान राह है हुसैन में ज्यारत इमाम हुसैन के लिए अपने कदम को आगे बढ़ाए तो हर हर कदम के बस इतने हज और उम्रे का सवाब मिलेगा, हर दिरहम के बस 70 नेकियां लिखी जाएंगी, नमाज इशा पढ़ ले तो उसके नामे अमान में इतने हसनात लिखे जाएंगे, मुस्तहबात का अजर सवाब मालिक ने ज्यादा रखा है। बिल्कुल उसी तरह जैसे आज दुनिया की कंपनियां ओवर टाइम का पैसा असल ड्यूटी के मुकाबले में ज्यादा रखती है। लेकिन मेरे जिंदो याद रखिएगा, क्या कोई ऑफिस का स्टाफ ओवर टाइम करना शुरू करते हैं और फिर अपने मालिक से कहे ऐसा है हम ड्यूटी नहीं करेंगे ओवर टाइम करेंगे, क्या मालिक इजाजत देगा? नहीं, मालिक यही कहेगा पहले असल ड्यूटी को अंजाम दो ताकि फिर तुम्हें ओवर टाइम करने का मौका मिले। मेरे जिंदो याद रखिएगा, यकीनन ये सारी चीजें उसी मौके पर खुदा की बारगाह में फायदा मंद होगी और फायदा पहुंचाएंगी जब इंसान वाजिबात के दीन को अंजाम दे। वाह वाह, बेशक बेशक बाबा। एक इंसान राह हुसैन में पैसा कुर्बान करे लेकिन होम्स का पाबंद ना हो, क्या कहने, वाजिबात के दीन का पाबंद ना हो। याद रखिएगा बाज लोगों के जहनों में बैठा हुआ है होम्स तन्हा उनकी जिम्मेदारी है जो गवर्नमेंट जॉब वाले हैं, जो अच्छी तैयार कर रहे हैं, जिनकी इनकम अच्छी है। नहीं, सालाना बचत अगर 1 रुपया भी है तो 20 पैसा उस पर होम्स निकलेगा। एक लोग उसकी पाबंदी नहीं करते। अब आप याद कीजिएगा मरहूम है आयतुल्लाह है हायरी का वो जुमला जो मुअस्सिस है हौज़ा इल्मे उनके, वो कहते हैं आज़ादारी एक मुस्तहब अमल है जिसके दामन में सैकड़ों वाजिबात पोशीदा है। वाह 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 वाह, सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। इफ्फत पाकदामनी जबान की सदाकत मैदान अमल का शाह सवार इंसान तराज़े मिंबर पर आए वाजिब हुकूमे शरिया को अदा करना। अब मैं पेश करूंगा सरकार हुज्जत के जिम्मे में इंशाल्लाह उन बातों को ताकि ये हमारे जहनों से निकल जाए कि पैसा राय हुसैन में खर्च करते हो बाद जहनों में ब्रेन वॉश करके इतने बसवास भर दिए गए हैं कि आदमी कहता है खुश निकाले को होम्स तो इमाम जमाना का हक है। इमाम जमाना तो कैसे पड़ता है, गैरत है मुर्गी को क्यों दे खाने के लिए ताकि उसकी गोंद और निकले। तो बात तो जरा और ज्यादा चालाक किस्म के लोग हैं उनका क्या कहना होता है, हम होम्स किसको दें? होम्स तो इमाम मासूम का हक है, इमाम मासूम है पसे पड़ता है गैरत मुर्गी साहब को नहीं देंगे इदारे को नहीं देंगे। दोहरी पॉलिसी हमारे काम नहीं करेगी। दोहरी पॉलिसी क्या है, वजू का मसला होगा तो मर्जे तकलीफ की तो साइन देखेंगे, नमाज का मसला आएगा मर्जे तकलीफ से मुराजिया करेंगे, गुस्ल के मसाइल को जानना होगा तो उलमा के पास जाएंगे, दीगर वाजिबात दीन को जानना होगा तो उलमा की तरफ मुराजिया करेंगे, मसला होम्स का आएगा नहीं, यहाँ पर तो हम इंसाफ को नहीं मानेंगे। क्या कहने, तो याद रखिएगा आपके जहनों में अगर ये बैठा हुआ है कि अगर हम ना दे तो मोलिसाब का काम कैसे चले, इसे आपको अपने जहन से निकालना होगा। मैं साफ साफ बातें करने का आदी हूं, अगर किसी मर्द मोमिन के जहन में बैठा हो कि अगर हम जैसे लोग मुनसाफ को ना दें तो इनका काम कैसे चलेगा, और ये तन्हा आज के दौर में नहीं है, हत्ता दौर इमाम मासूम में भी लोगों के जहनों में इस किस्म की बातें बैठी हुई कि अगर हम ना दें तो मौला का काम कैसे चले। मसलन रिवायत कहती है हमारे औलाद के 8वें इमाम गरीब दूस मोमिन حضرت امام علی رضا علیہ السلام اللہ ایک شخص ہے بوری میں پیسہ بھر کر لایا ہے بوری میں پیسہ بھر کر لایا ہے البتہ روایت خاموش ہے یہ پیسہ جو لایا ہے رکوع میں شریعہ یا ایسے کام رقم لیکن لے کر کس کے پاس آیا ہے امام علی رضا کے پاس مولا نے حجرے میں بٹھا وہ اپنے
मौला का मेहमान है और उजरे में बैठ करके अपने कसूरात को सोच रहा है कि अगर हम जैसे लोग मौला इमाम रजा को ना दें तो इमाम रजा का काम कैसे चलेगा। मौला है जैसे मौलाना तो है नहीं, मौला ने उसके तसव्वुरात को फौरन पढ़ा। रिवायत कहती है जैसे ही इमाम रजा ने उसके तसव्वुरात को पढ़ा, वुजू के लिए पानी लिया, पानी करते जा रहे हैं, वुजू कर रहे हैं, पानी का कतरा जमीन पर नहीं गिर रहा है बल्कि ये कतरा सरो जवाहिर में बदल रहे हैं। इमाम रजा ने अपने अमल से साबित कर दिया कि तुम हमें सोने चांदी और उनके पैसे के पौधे पर तोलना चाहते हो, हम उस खानवादे से ताल्लुक रखते हैं कि अगर हथेली में पानी के कतरात आ जाए तो सरो जवाही में बदल जाए, अगर हम अपनी अबा के दामन को रोए जमीन पर फैला दें तो संग्रेजे सोने चांदी में बदल जाए। अल्लाह ने हमें ये कुव्वत दी है कि अगर हम मिट्टी की दीवार को इशारा करें तो सोने की दीवार। सलावत दीजिएगा मोहम्मद वाला। पहले मरहले में हमारी जिम्मेदारी क्या है? पहले मरहले में जिम्मेदारी है वाजिबात है दीन की पाबंदी। मैं गुजारिश करूंगा साल में 200 रुपया आपकी बचत है तो आप उस 200 रुपए में कुछ सिखाने यकीन जानिए जिंदगियों में इंकलाब आने के लिए काफी पाबंदी दीजिए। कोई एक इदारा, कोई एक मौलवी, कोई एक आलिम, कोई तो ऐसा होगा जो आपकी नजर में मुनव्वर होगा, किसी एक को इंतजार करना होगा। अपनी जिम्मेदारी को हमें और आपको पूरा करना है ताकि हम कल इंदल्ला सुखरू हो सके। अल्हम्दुलिल्लाह मोमिनीन वाफिर मिकदार में पैसा खर्च करते हैं। ये शेख सबको सुना हुआ है कि उनकी दौलत भी तेरे खजाने में यजीद जितना है शेख का खजाना लुटा देता है। थोड़ी आसानियां हो गई वगैरह गुज़िश्ता बरसों में हमारी बुजुर्गों ने, हमारी दादियों ने, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे अबाउजदाद ने साल भर पैसा इकट्ठा करने का काम जारी रखा। जब पैसे इसलिए आजाद हुसैन में आपका हुसैन का मिलत की तर्जुमा है यही मजलिस हुसैन, दुनिया है जिसमें जा है यही मजलिस हुसैन, इस कौम की जबा है यही मजलिस हुसैन, हम सबकी पासवा है यही मजलिस हुसैन, गर्द बनकर हवा में बिखर जाएगी ये कौम, मजलिस हुई जो बंद तो मर जाएगी। और मैं गुजारिश करना चाहता हूँ जल्दी से एक बात कहूँ, देखिए मजलिस अल्लाह की बड़ी अहमियत है। मैं तो नाम ले रहा हूँ डॉक्टर कौशल न्याजी का नाम आप सबने सुना होगा, शायद उन्हें तो कोई मुश्किल हो या जवान बेटा आसा की मौत में सुरसत होता है तो इन्होंने अपने टूटे हुए दिल की तस्वीर का जरिया जिस चीज को करार दिया वो जिक्र है सरकार है सैयद सोहदा हजरत है अब्दुल्लाह अली हुसैन ने। और आगे एक नाम ले रहा हूं एहसान अली दानिश, इन्होंने बिकार जाने दानिश में लिखा है ये किसी यूनिवर्सिटी में सोचिए आजाए इमाम हुसैन में खिदमत करना और सैयद शोहरा की मजलूमियत को याद करना इंसान को किस बाने उरूज तक पहुंचा सकता है। एहसान अली दानिश ने क्या लिखा है कि किसी यूनिवर्सिटी में मजदूरी करते थे और थक हार के मुसीबतों में गिरफ्तार होकर तन्हाई में बैठते थे तो मसाइब सैयद शोहरा पढ़ते थे, मर्सिया पढ़ते थे। इस मर्सिया खानी के नतीजे में परवरदिगार ने उन्हें इतना उरूज बख्शा कि जिस यूनिवर्सिटी में एहसान अली दानिश मजदूरी किया करते थे परवरदिगार इस जिक्र हुसैन के सदके में उसी यूनिवर्सिटी का उन्हें वाइस चांसलर बना देता वाह लंबा सफर है। याद रखिएगा ये मजालिस ज्यादा ये जो हम अपने घरों से निकल करके फरशादा तक आते हैं ये हिजरत है, हिजरत है जुलमत से नूरानियत की तरफ, हिजरत से गुमराही से सिरात मुस्तकीम की तरफ, हिजरत है जहालत से इल्म की तरफ। और हर हिजरत में फायदा है, अगर यही हिजरत हमारी मुफीद साबित हो जाए तो दुनिया में भी कामयाबियां हमारे कदम चूमने वाली हैं, आखिरत की सआदतें भी हमारे शामिल हाल होने वाली। मैं गुजारिश करूंगा अगर आपके यहां कोई मरकजी मजलिस हो रही है तो भरपूर शिरकत उसमें होना चाहिए, लेकिन मरकजी मजलिस के बाद तब जब मौका मिले घर में भी फर्श अदाए इमाम हुसैन का एहतमाम किया जाना चाहिए। लेकिन फर्श अदाए इमाम हुसैन फकत रस्म की अदायगी के लिए नहीं, चूंकि 35 साल से होता चला रहा है नहीं किया तो शक हो रहा है और नाराज ना हो जाए,
तो मजलिस इमाम हुसैन का एहतमाम आपके घरों में हो उसी बारौनक तरीके से जैसे मरकजी मजलिस होती है। क्या मतलब? तिलावत कलाम पाक से मसला शुरू, सोसानी भी हो, पेशानी भी हो, छोटी सी खिताबत भी हो, नौहा पानी भी हो, ज्यारत भी हो, हत्ता अफराद खाना के दरमियान तबर्रुक को भी तकसीम करने का चलन आम हो। याद रखिएगा मेरे अजीजों, मेरे जुमले को, अगर हमारे घरों में सिर्फ फैमिली मेंबर्स के दरमियान मजलिस अज़ा का एहतमाम इस शान और शौकत के साथ होना शुरू हो जाए तो हमारे कमसिन बच्चों को, हमारे नौजवानों को, हमारे आजादारों को मरकजी मजालिस में फर्श अज़ा पर बैठने का सलीका आ जाए। वाह वाह वाह। जो अपनी हुनर हम देखते हैं, हम सरदार महसूस करते हैं, उसकी वजह यह है क्योंकि हमने इस अंदाज से तरबियत नहीं की है। ये मजालिस अज़ा तरबियत का बेहतरीन जरिया है और जाहिर है अगर आपके यहाँ मुझ जैसा एक छोटा सा तालिबे इल्म ये आता है तो आप कोशिश क्या करते हैं? बेडशीट चेंज की जाए, फालतू चीजें पहली हुई ना हो, कमरे की सफाई ना की जाए, मौलवी के शाया निशान अपने घर और कमरे और गुजरे को आमादा किया जाए। मुझे कहने दीजिए, ये मरहूम है शहीद दस्तगैर जनाब आयतुल्लाह दस्तगैर शिराजी का जुमला है कि हर मेजबान का फरीजा है कि वो अपने घर को अपने मेहमान के शायान शान तैयार करे। वाह वाह। अगर आप अपने घर में फर्श अज़ा इमाम हुसैन का एहतमाम कर रहे हैं, क्यों नहीं कि तकिया वहां पड़ा हुआ है, लिबास उधर फैला हुआ है, बच्चों का बैग उधर पड़ा हुआ है, जिस अंदाज यकीन रहे कि शहजाद ये कौन है तशरीफ ला रही है, नबी आजम तशरीफ ला रहे हैं, मासूमीन तशरीफ ला रहे हैं। याद रखिएगा, हमें अपने घर को उस तरह तैयार करना है जो हमारे मेहमानों के शायान शान होने का तकाज़ा है, ताकि अल्लाह की रज़ा भी हमारे शामिल हाल हो और मासूमीन अलैहिस्सलाम की रज़ा और खुशनूदी भी हमारे शामिल हाल हो। महबूब बारगाह में दुआ करते हैं, खुदाया गुज़िश्ता दिनों में की जाने वाली हमारी आज़ादारी को कबूल फरमा और बचे हुए अय्याम में हमने सरकार से उस शुहदा नबी खातम पैगंबर आलम और आले पैगंबर आलम का तज़किरा करने की तौफीक करामत फरमा। दुआ की कबूलियत के लिए मिलजुल कर सलावात भेजिएगा पर मोहम्मद आपकी सलावात भेज दीजिएगा। मौजू पर आना चाहता हूँ क्योंकि आज रोज़े जुमा और मैंने वादा किया था जवानों से कि आज का तज़किरा करूंगा उस इमाम का कि जिससे ये दिन मंसूब है, यानी वली नेमत महवर कायनात यूसुफ ज़हरा हज़रत साहिब ज़मान अंजलम मोहम्मद रोज़े जुमा हम और आप तो के जुम्मे में खुदा की बारगाह में यही अर्ज करते हैं, कहाँ है वो जात जो मकबूल करबला इमाम हुसैन के खून का इंतजाम देने वाले। और आगे बढ़िए, मुइज़्ज़ुल्औलिया कहाँ है वो जात जो अपने चाहने वालों को इज्जत अदा करने वाली है और अपने दुश्मनों को जलील और ख्वार करने वाली है। रोज़े जुमा गुजर गया, आज भी आंखें तरसती रही और फिर इमाम ज़माना को खिताब करके कहा जाए कि कब तक ये आना दिन करें फरियादो खुदा, ए जाने बहार आके नहीं ताबो दवा। मैं अभी लखनऊ में भी एक बात कही थी, 24 घंटों में एक मिनट सही किसी एक गोशे तन्हाई में जाकर सिद्ध दिल से एक मतलब तो हम अपने इमाम को याद करें। देखिए मौजूदा दौर में हमारा दुश्मन मुख्तलिफ रास्तों से हाथ धोकर पीछे पड़ा हुआ है, मुख्तलिफ रास्तों से, और कभी कभी वो जब महसूस करता है कि नहीं हमारा अपना हर मकान नहीं आ रहा है तो वो उन्हीं रातों में से एक रास्ता ये अख्तियार करता है कि इन शियों को, इन आशिकान करबला को, इन आशिकान रसूल और आले रसूल को आपस में लड़ा दिया जाए। मुख्तलिफ रास्ते हैं, मुख्तलिफ रास्ते हैं। आज से तकरीबन सोचो एक ही बात बड़ी कीमती, 30 बरस कब एक कॉन्फ्रेंस होती है
राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, स्कॉलर्स का पैनल बैठा हुआ है जहां मौजूद गुफ्तगू ये है कि दुनिया में जितने मकातिब फित रहे हैं, जितने मजाहिब हैं, जितने धर्म, उन मजाहिब में किस मजहब में कौन सी अच्छी बात है, कौन सा वीक पॉइंट है, सारे मजाहिब की बात हो गई। बात आती है मकतब तशय्यो, जब बात शिया की आती है तो एक जापानी मुहावरे है जिसका नाम है फुकुयामा, मुखी में अमरीका है। फुकुयामा ये कहता है कि कुछ हो जाए इन शियों को गुलामी की जंजीरों में नहीं जकड़ा जा सकता। कहा इन्हें इनके मालिक ने दो बड़े बर्बाद किए, एक सुर्ख है दूसरा सब्ज है, जाकर के सर्च कर लीजिएगा, मिल जाना चाहिए नाम आपको फुकुयामा का। फुकुयामा जापानी है, मुखी में अमरीका है। कहते हैं कि इनके परवरदिगार ने दो बड़े बर्बाद किए, एक सुर्ख एक सब्ज। हैरत है लोगों को, यह है कहा यही नहीं बल्कि इन्हें इनके मालिक ने एक सिरा और ढाल भी दे रखी है। लोगों के लिए कुछ बात है नहीं, कहा बताओ ये सुर पर क्या है, ये सब पर क्या है। अब फुकुयामा कहता है ये सुर पर है इनका अकीदा आशूरा। अपनी तारीख को मेरे जवानों पढ़ करके देखिएगा, आपको नाज होगा कि तारीख हमारी कितनी सुनहरी है। हमारे जवानों को जिंदा दीवारों में चुनवाया गया, हमारे खून से गारा बनाया गया, हमारी माओं की गोदियों को उजाला गया, हमारी बस्तियों को तराश किया गया, हमारी लाइब्रेरियों को जलाया गया, हमारे उलमा को अजियतें पहुंचाई गई। 14 सदियां गुजर गई लेकिन चूंकि हमारे पास अकीदा आशूरा है लिहाजा हमारी कौम का हर हर वक्त करबला से दर से हुर्रियत देता है, दर से शुजात देता है। हमारी माए करबलाई माओ से दर से इशार लेती है, हमारे बच्चे करबलाई बच्चों से दर से फैलाकारी लेते हैं। कई है शहादत से नहीं कराया जा सकता, इस शहादत को गले लगाने की तैयारी का वो सब पर क्या है। फुकुयामा कहता है वो है इनका अकीदा इंतदा, तो इनसे ये मुतालबा करता है कि जालिमों की आंखों में आंखें डाल कर कहो कि तुम्हें तुम्हारा जुल्म मुबारक। याद रखो आने वाला दिन हमारा होगा, इख्तदार हमारा होगा, परचम हमारा होगा, निजाम हमारा होगा, हमारा होगा, और जहां भी जुल्म होगा वहां से जुल्म का खात्मा होगा। हद ये है कि अगर जुल्म पहलुए रसालत में आराम कर रहा होगा तो वहां से भी कारजार से भागो, रही है अजब जुल्फिकार से भागो, सदा किसी की निकल कर मजार से भागो। कोई कहेगा नबी के दयार से भागो, कबाए जुल्मो तशद्दुद को फाड़ने वाला गिरा गया। भाई वो बातें को समझ में आ गई, इनके पास एक सोच पर है वो है इनका अकीदा आशूरा, दूसरा एक सब पर है वो है इनका अकीदा इंतजार, या फिर ढाल और जरा क्या है का वो है इनका निजाम मर्जियत। आप सोचिए तुम तो देर आंखियां चली, एक दाइश जैसी तकफीरी टोली वजूद में आई गई, इसलिए करबला को टारगेट कर लेंगे। लेकिन एक वकी बूढ़ा वकी बाबसीरत वकी नजफ की तंगलियों ऐसे मकान में रहने वाला, उसने देखा कि करबला को दिशा में जुल्म बनाना चाहते हैं शरार, हुक्म दिया इराकी जवानों कमर बस्ता हो जाओ, कफन पहन कर बाहर निकलाओ। करबलाए मोहल्ला को अपने ख्वाबों ख्याल में सामने नाफिस में मिसमार करने का इरादा रखे थे, उस बाबसीयत फकीर मुज्तहिद जामे उस शरायत ने ऐसा फतवा दिया सदियों पीछे चले गए। देर शायर को कहना पड़ा जब उसने देखा कि करबला बुकए नूर बनी हुई है, ऐसा बुकए नूर कि जहाँ दुनिया भर से अफराद पहुँचते हैं, दामन मुराद भर कर वापस जाते हैं, जब हसाई करते हैं तो शायर कहता है कि काबा आकर करबला से बंदगी की भीख ले और मदीना इस जमी से रोशनी की भीख ले, कह दो हर प्यासे से आकर तश्नगी की भीख ले, दामन अपने
जो अल्लाह हो नबी की बात है सब हुसैन इब्ने अली की दी हुई खैरात। नारे हैदरी, नारे हैदरी, वाह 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 वाह। नबी आदम की हदीस पेश करना चाहता हूँ ताकि आज ये बात हमारे जहनों में जो बैठी हुई है, बाज नापाक अनासिर मर्जेडियत से हमारे जवानों को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। नबी आदम ने क्या फरमाया, पैगंबर फरमाते हैं इन्नमल इल्म थलाथा, इल्म की तीन किस्में, आयत मुहकमा, सुन्नतुन कायमा, फरीदतुन आदिला। इल्म की कितनी किस्में हैं? तीन किस्में। आयत मुहकमा, इससे मुराद क्या है? उसूल दीन। सुन्नतुन कायमा से मुराद क्या है? फुरूए दीन। फरीज़े आदिला से मुराद क्या है? इल्म अखला, पूरा इल्म दीन। इन्हीं तीन चीजों में मतलब से अब आप एक इमाम सादिक के दौर को जिंदगी को पढ़ करके देख लीजिए। सलावत है अगर मोहम्मद मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक इमाम सादिक की जिंदगी को पढ़कर देखिए। इमाम सादिक ने हज जैसे मसले पर मुसलसल 30 बरस, कितने बरस? 30 बरस मसाइल है। इमाम के सहाबी आगे बढ़े, मौला 30 बरस बहुत हो गए, कोई दूसरा चैप्टर, कोई दूसरा बाब। इमाम फरमाते हैं अपने सहाबी से कि हज पूरी जिंदगी में एक मरतबा वाली। मुसलमानों में अक्सरियत पर मुस्तफी ना होने के सबब वाजिब नहीं है। आप सोचिए अभी आपकी बस्ती के पास मुमीन अल्हम्दुलिल्लाह हज की सआदत से मुशर्रफ हुए, लेकिन इतनी बड़ी बस्ती है, हाँ 2000-3000 लोग हैं, कितने लोग हैं? 2 या 4 लोग। इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि हज कितने लोग करने जाते हैं। इमाम फरमाते हैं हज जैसी इबादत जो साल में एक मरतबा अंजाम दी जाती है, इसे अंजाम देने के लिए तमाम मुसलमान नहीं जाते हैं, सब पर वाजिब नहीं है, उसके मसाइल 30 साल में मुकम्मल ना हो सके तो वो वुजू जो रोजाना कई मरतबा करना पड़ता है, वो नमाज जो रोजाना 5 मरतबा पढ़नी पड़ती है, वो दीगर मसाइल जिससे मुसलसल इंसान को सामना करना पड़ता है, क्या उसे बयान करने के लिए निजाम इज्तिहाद और तकलीफ की जरूरत नहीं होगी? बाहर समझे कोई नई चीज नहीं सुधारा। इमाम फरमाते थे जाओ मजलिस में बैठो, वक्त-ए-नास लोगों के दरमियान फतवा बयान करो। सिर्फ एक दो बातें सिलसिले में अर्ज करना चाहता हूं। कभी कभी हमारे जहनों में देखिए बड़ा आसान है हमारे लिए छोटे से इस गांव में रह करके और किसी भी अंदाज से अदादारी करके अपने आप को बड़ा मौलाई साबित कर देना, उनके लिए कहना हमें वो फतवा कैसे दे दिया। हिंदी पढ़नी आती नहीं, उर्दू का जेर जबर पहचानते नहीं, शीन का खुरुस नहीं है, कुरान मजीद की आयात की तिलावत का हुनर नहीं मालूम है, और जय तकदीर जो कम से कम 18 उन्हीं पर मुकम्मल वाह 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 वाह। के सामने एक दो मिसाल है, मिसाल के तौर पर ये हमारे बरादरान अफाजिल में है मुहक्किक हिल्ली और जो भी देगा मुहक्किक है। एक खातून का जनाजा रह गया, खातून हामिला थी, पेट में बच्चा था, खातून दुनिया से रुखसत हो चुकी है। मौके हिले से पूछा गया बताइए क्या किया जाए, उन्होंने कहा जाओ ले जाकर दफन कर दो। जनाजा लेकर लोग चले गए, वसाते राह में अचानक फतवा बदल गया, पेट चीरा जाएगा, बच्चा निकाला जाएगा, फिर जाकर किसे वाह वाह बताइए खत्म हो गई। एक तवील अरसा गुजर गया, एक जवान नौजवान आता है मौके का हिली के जिन्होंने आला सलामुन अलैक को पहचाना, मौके का हिली कहते हैं पहचाना तो नहीं, कहा मैं वही हूं जो आपके फतवा बदलने से मौके का हिली ने अपने जहन पर जोर डाला कि मैंने तो कोई फतवा बदला नहीं, हाँ वक्त के इमाम ने मेरी नुसरत की। अब आप सोचेंगे बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं कि जहां फकीर कुछ कह रहा है, याद रखिएगा हर फकीर हर मरले तकलीफ काबिले तकलीफ नहीं है, रंगीन पोस्टर तकसीम हो रहे हैं, वाह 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 तकसीम हो रहे हैं,
ऐसे दर्ज किए जा रहे हैं। जानना है इमाम अस्करी ने फरमाया था, फामा मन काना मिनल फुकहा इसाइनल लिनफ्स से हाफिज़ल लदीन मुदीयन लिअम्र मौला फलिल अवाम अन युकल्लिदूहु। जब नए नए मसाइल पेश आए तो पहुंचाना उस मर्जे तकलीफ के पास जो अपने नफ्स को कुचलने वाला हो, जो अपने दीन के अमर की इताअत करने वाला हो, जो अपने दीन की पासवानी करने वाला हो, फिर उस मर्जे तकलीफ की राह में अपने कदम को आगे बढ़ा देना। और इमाम ज़माना ने मोहर लगा दी। मौला फरमाते हैं याद रखो, नए नए मसाइल पेश आए तो ददर की ठोकर मत खाना, चले जाना हमारे फुकहा के पास। इन्नहुम हुज्जति अलैकुम वो आना हुज्जतुल्लाह अलैहिम। जब नए नए मसाइल पेश आए तो ददर की ठोकर मत खाना, क्यों? क्योंकि वो मेरी जानिब से तुम पर हुज्जत है और मैं उन पर इलाही हुज्जत। वाह वाह वाह, शायर ने क्या खूब कहा है, फकीह है दीन की इज्जत से खेलने वाले, खुद अपनी आबरू ही नजरे बात करते हैं, और जिन्हें यहूदो नसारा खरीद लेते हैं वो अमगाहों में घुसकर फसाद करते हैं। वाह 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 वाह। हमने शुरुआत के सामने जमीर थी और चाहिए अपनी जगह पर एक मुसलसल मसला हो, याद रखिएगा दौरे गैबत में इंसान का दीन खतरे में पड़ जाएगा अगर उसने निजाम मर्जियत को तस्लीम नहीं किया। अगर आपके घर में कुरान मजीद मौजूद है, नहजुल बलागा मौजूद है, सैफे सज्जादिया मौजूद है, नहीं है तो ये सब होना चाहिए। और इन किताबों के साथ साथ वाजिब है उस मर्जे तकलीफ की तौज़ीहुल मसाइल का रखना जिसकी आप तकलीफ करते हैं। मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपके घर में बच्चे हैं जिनको 15 साल, 16 साल, 14 साल, बच्चियां 8 बरस की, 9 बरस की, 10 बरस की, किस किसने अपने इन नौबालिग बच्चों को जो हद बुलूग को पहुंचने वाले हैं अब तक वाजिबात दीन की तालीम दी? बेटा वाजिब तो सुनिए है, तरीका ये है, शर्म है, हया है, रुकावटे हैं। तो अगर हम बयान नहीं कर सकते हैं तो कम से कम किताब तो ला करके दे सकते हैं, बेटा इसे पढ़ लो ताकि हम मसाइल शरिया से वाकफियत और आगही हो सके। वाह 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 वाह, 200 रुपए कहाँ मिलेगी? लखनऊ में, दिल्ली में, मुंबई में, न जाने कहाँ का हर जगह मिल जाएगी। लिहाजा मेरे अजीजों, मैं गुजारिश करूंगा दौरे गैबत में हमारे मसाइल का इंहसार क्या है कि हम किसी एक मर्जे तकलीफ की तकलीफ करें और फिर उसके बताए हुए कवानीन के मुताबिक जिंदगी के शब रोज बसर करें। आइए थोड़ी देर तस्करा करना चाहूंगा इमाम ज़माना का। हमारे यहाँ आमदन इमाम ज़माना के सिलसिले में बात की अपनी है, मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ उठने वाले मजबे में बुजुर्गों और वलमा से माजरत के साथ, अगर मैं दरियाफ्त करूँ कि इमाम ज़माना की विलादत के हंगाम हालात क्या हुए कौन बता पाएगा? मैं अगर दरियाफ्त करूं कि इमाम ज़माना की गैबत सुदरा कब शुरू हुई, कब खत्म हुई, कितने लोग बता पाएंगे? मैं अगर सवाल करूं कि गैबत सुदरा में नवाब अरबा कौन थे, उनके नाम क्या थे, कितने लोग बता पाएंगे? मैं अगर सवाल करूं कि गैबत कुबरा में इमाम अपनी जिम्मेदारियों को कैसे अंजाम दे रहे हैं, कितने लोग बता पाएंगे? मैं अगर सवाल करूं कि इमाम ज़माना की ज़ुहूर की अलामतें कितनी हैं, कितनी तरह की, कितने लोग बता पाएंगे? इमाम जब जाहिर होंगे तो क्या अंदाजे हुक्मरान होगा, कितने लोग नहीं पाएंगे? हाँ, शेर हुक्म बनाते हैं कि किसी के पास मुर्दा नहीं, हमारा इमाम जिंदा है, तो इमाम जिंदा है तो हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। क्या रखिएगा मेरा जी, तो अगर मैं एक नाचीज तालिब इल्म सैयद हैदर अब्बास की, मैं अपने बाप का नाम भूल जाऊं, मैं अपने दादा का नाम भूल जाऊं, मैं अपनी तारीख पैदाइश भूल जाऊं, मैं अपना प्लेस ऑफ बर्थ भूल जाऊं, मैं अपना एड्रेस भूल जाऊं, मैं अपना मकान नंबर भूल जाऊं, मैं अपना मोबाइल नंबर भूल जाऊं, मेरा दीन और ईमान खतरे में पड़ने वाला है अगर मुझे अपने वक्त के इमाम के इन जाहिर ना हो तो दीन खतरे में पड़ सकता है। क्या कहने बाबा बा, क्या कहने बाबा बा। हम ये समझते हैं कि इमाम की मारिफत का मतलब ये है कि नीमे शाबाद के मौके पर बस्ती को सजा लिया जाए, कब्रिस्तान में चरागानी कर ली जाए, हलवा बना लिया जाए, पटाखे फोड़ा लिया जाए। नहीं, याद रखिएगा, कब्रिस्तान में बुजुर्गों की कब्रों पर चरागानी बाद में करनी है, अपने नारीक दिलों को पहले भरना है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। ये बात है, लेकिन हमने खत्म हो गई इतनी मालूम। अच्छा, इतनी मालूमात तो मुस्तशरकीन को भी है, हमें इससे आगे जाना है।
یہ ظاہری صفات و خصوصیات کو جاننے کے بعد ہمیں اصل اس معرفت تک پہنچنا ہے جس معرفت کو ہم نے میدان کربلا میں سعید و زہیر کے یہاں پایا. کیا کہنے والا توجہ کیجیے گا, یہ جو پیغمبر آدم نبی آدم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا صلی اللہ محمد و آل محمد, اس سے بہتر صلوات بھیجیے گا اور اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد. یہ جو پیغمبر کا جملہ ہے بعثت بین الجہالتین, میں دو جہالتوں کے درمیان مبعوث بے رسالت ہوا. تو ایک جہالت وہ ہے جہاں شراب نوشی عام تھی, جہاں قمار بازی عام تھی, جہاں بیٹیوں کو زندہ کرتے خاک کر دینا عام سی بات تھی. ایک جہالت وہ ہے جو بعد رحلت پیغمبر خاتم ہم نے دیکھا, یہ جہالت تھی کہ لوگوں نے میدان غدیر میں 1,25,000 افراد نے پیغمبر خاتم کے اعلان ولایت کو سنا, امیر المومنین کے ہاتھوں پر بیعت کی, لیکن ان کی جہالت کا عالم یہ تھا کہ رحلت پیغمبر کے بعد انہوں نے غدیر کے مقابلے میں سقیفہ کو سلایا, امیر المومنین کی ولایت کو ٹھکرایا, نظام خلافت کو لے کر آئے, اس کے نتیجے آ کے مسلمان ہو گئے ہیں. پیغمبر کے دو جہالتوں کے درمیان میں مبعوث ہوئے رسالت ہوں, ایک پہلے والی, ایک نبی کے بعد نبی کی رحلت کے بعد والی. لیکن کیا کہنا امام عسکری نے ایک مومن کی جو پانچ علامتیں بیان کی, امام سجاد والی علامت ہے آپ کو یاد ہو گئی, بعض جوانوں نے اسے سوال کیا, میں ایک ایک فرد کا شکر گزار ہوں آپ سب کا, آپ تمام مرد و زن کا, اپنے بزرگوں کا, علماء کرام افاضل کا, نوجوانوں جوانوں کا, واقعی میں آپ نے بے پناہ محبت کی. لیکن یاد رکھیے گا میرے دوستو, ہماری اور آپ کی ذمہ داریاں ذرا سنگین ہیں. میں پیش کروں آپ کے سامنے, پیش کروں, آپ ذرا سوچئے کیا امام حسین نے کیا کیا میدان کربلا میں. ایک طرف یہ جہالت ہے پیغمبر کی رحلت کے بعد جہاں لوگوں نے نبی آدم کے اعلان ولایت کو فراموش کیا, دوسری طرف امام علی مقام امام حسین, وہ امام عسکری کی پانچ علامتیں کون سی ہیں؟ پہلی علامت التعفیر بالجبین, خاک پر سجدہ کرنا. اور خاک یہ اگر خاک کربلا ہو, میں گزارش کروں گا جب مسجد میں جائیے تو لکڑی والی سجدہ مت کھائیے, پہلی فرصت میں کربلا والی سجدہ. جب انسان خاک کربلا سے بنی ہوئی جگہ پر سجدہ کرتا ہے تو حجاب ختم ہو جاتے ہیں, رکاوٹیں ہٹ جاتی ہیں, سجدہ خدا کی بارگاہ میں. واہ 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 واہ, پھر آیت اللہ ہے حادی شیرازی کا وہ جملہ جہاں وہ کہتے ہیں بعد از اذان بعد از اقامت السلام علیکم یا ابا عبداللہ, اے ابو عبداللہ آپ پر سلام. کسی نے کہا آگا کوئی حدیث کوئی سند یا اذان و اقامت کے بعد السلام علیکم یا ابا عبداللہ جو کہتے ہیں, وہ کہتے نہیں حدیث تو نہیں ہے, لیکن میرا یقین ہے کہ اگر آج نماز کی روح باقی ہے تو روح ہے نماز. کیا کہنے بابا بابا, نعرہ حیدری نعرہ حیدری. بابا بابا مجھے تو ایک مجھے تکلیف بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے تکلیف کے سامنے شاید مصرع پڑا ہے, ای خاک کربلائے تو مہر نماز من, اے خاک خاک کربلا تم میرے لیے نماز کی سجدگاہ ہے. وہ مرجع تقریب کا وسیلت یہ کہتے ہیں مصرع بہت اچھا ہے لیکن فقط خاک کربلا کو سجدگاہ کر جمت تو بلکہ کہو آئی خاک کربلا تو روح نماز من, خاک کربلا سید الشہداء امام حسین کی حرمت روح نماز کا نام ہے. تو التعفیر بالجبین التختم بالجبین, میں بہت معذرت کے ساتھ آپ اس کو جس زاویے سے چاہیے سن لیجیے گا, ہمارے یہاں روایات میں کڑا پہننا مستحب نہیں ہے. آپ کہیں گھڑی کیوں پہن رکھا ہے, کہیں دیکھنے کے لیے پہنا ہے, گھڑی کیوں, ڈیٹ دیکھنے کے لیے الارم لگاتا ہوں تاکہ سب میں آنکھ کھل جائے, نماز پڑھ سکوں, کڑے پہنی ہے آپ, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ہر چیز کا ایک اپنا سسٹم ہونا چاہیے. لیکن جو چیز مستحب ہے وہ کیا ہے, التختم بالیمین, داہنے ہاتھ میں انگوٹھی پہنا. واہ واہ واہ, بہت سارے جوان ملیں گے کڑے بھی ہیں سب کچھ ہے لیکن ان کے ہاتھ میں انگوٹھی نہیں ہے. مستحب کیا ہے, دل بھر میں 51 رکعت نماز پڑھنا,
اور انہی مومن کی علامتوں میں ایک علامت کیا ہے؟ روزے اربعین زیارت امام حسین. اتنا اچھا ہے کہ انسان کربلا پہنچ جائے، لیکن بالفرض ہم اور آپ کربلا نہیں پہنچ پا رہے ہیں، تو یہاں رہ کر کے تو زیارت اربعین کر سکتے ہیں. بے شک زیارت اربعین آپ پڑھیے گا، مسئولہ زیارت ہے. اس زیارت اربعین کا فتویٰ کیا ہے؟ فبدل محجبہ فی آپ ضلالت و گمراہی کے دلدل میں پھنسی ہوئی انسانیت کو علم کی دولت سے مالا مال کر دیں. اب سوچیے امام حسین نے کیا معرفت کے چراغ روشن کیے تھے، وہ پیغمبر کے نام کے آدھا صاحب تھے جن کے یہاں معرفت نہیں تھی، بصیرت نہیں تھی، نبی اعظم کی باتوں کو فراموش کر دیا. یہ امام حسین امام عالی مقام سید الشہداء کے اصحاب ہیں. روز عاشور اپنے امام وقت کی معرفت کا عالم یہ تھا، توجہ کیجئے گا میرے عزیزو، عالم یہ تھا. سید زہیر ہنگامہ نماز سینے پر تیر لے رہے ہیں، بدن زخموں سے چور ہے، ایک گرا رخصت ہو گیا، دوسرے میں ذرا سی رمت حیات آتی ہے، لیکن وقت کے امام کی معرفت کا عالم یہ ہے. ایک چکا کہتا ہے اب وفیت تو جب رسول اللہ فرزند رسول، کیا میں نے اپنے وعدے کو مارفت ہمیں سے کتنے لوگوں کے آیا؟ آپ پہنچو کی جگہ میرے جو سرکار وفا الفضل عباس کا عالم ہے، وقت نہیں رہا. جناب الفضل عباس کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا رمضان کربلا تھے؟ آپ سوچئے جناب عباس، صرف آپ تصور کیجیے گا، جناب عباس جب دریا تک گئے اور دریا سے پانی لے کر واپس آ رہے ہیں، تیر چلا مشکلہ چلا، عباس کے بعد طلب ہوئے، عباس نے امام حسین کو طلب کیا، جامع شہادت نوش کیا. عباس جو پریشان تھے وہ اس لیے پریشان ہے کہ پانی بہ گیا، بلکہ اس لیے پریشان تھے کہ امام وقت کے حکم کو خیمے تک نہیں پہنچا سکا. پانی نہیں تھا یہ وقت کے امام کا حکم تھا جسے جناب ابوالفضل عباس خیمے تک نہیں پہنچا سکے. معرفت ابوالفضل عباس پر ہمارا لاکھوں سلام. ہم میں سے کتنے لوگوں کے یہاں یہ بات پائی جاتی ہے؟ اب جلدی سے میں ایک دو باتوں کے یعنی اشارہ کروں. امام کی ولادت ہوئی 1255 میں، 3 برس گزر گئے. امام عسکری ایسے حالات میں زندگی بسر کر رہے ہیں جہاں مولا پر پابندی عائد ہے کہ باہر نہیں نکل سکتے. ہر جمعرات اور دوشنبے کو امام عسکری کو دربار میں پہنچانا ہے تاکہ حاکم وقت دیکھ سکے کہ عسکری باہر نہیں نکلے، سمرہ میں موجود ہے. ایسا پروفیسر ہوا. جب 3 برس گزر گئے تب جا کر کے احمد ابن اسحاق اشعری قمی نے امام عسکری سے سوال کیا، مولا آپ کے بعد ہمارا امام کون ہو؟ اب امام عسکری گئے گھر کے اندر اور اپنے 3 برس کے بچے کو آغوش میں لے کر آئے. سنیے گا روایت، جھوٹیے گا. روایت کہتی ہے احمد ابن اسحاق قمی نے جیسے ہی امام عسکری کے آغوش میں 3 برس کے فرزند کو دیکھا، فرماتے ہیں ایسا محسوس ہوا جیسے چودھویں. کیا کہنے بابا، امام عسکری کے پاس اٹھ کر چلے گئے. آئندہ روز آئے سوال کرتے ہیں، مولا امام زمانہ نے جواب دیا ایک ذریعہ امام عسکری نے کل کیا اختیار کیا ہے؟ اپنے خاص اصحاب کے سامنے لا کر پیش کرنا تھا. دوسرا راستہ، امام نے مختلف عقیدے کیے. میں بیان کرنا چاہتا ہوں مسئلہ، عقیدہ مستحب ہے. اگر باپ مر جائے اس کا عقیدہ نہ ہو تو اولاد کے لیے مستحب ہے کہ اس کے انتقال کے بعد اس کے لیے عقیقہ کریں. کسی بھی عمر کے پڑاؤ میں ہو عقیقہ مستحب ہے، ہمارے عقیقہ نہیں. ہاں باتیں بہت ساری ہیں. امام نے مختلف عقیقے کیے ہیں اور گوشت بھجوایا اپنے چاہنے والوں کے ہاں تاکہ لوگوں کو علم ہو جائے کہ آخری فرزند اور آخری حجت خدا کی ولادت ہو چکی ہے. ایک راستہ اور ہے، وہ راستہ کیا ہے؟ امام نے اپنے خاص اصحاب کے نام خط لکھے ہیں. توجہ کیجیے گا، جو ہم اپنے نام سے اور اپنے اعتبار سے دین سازی کا کام شروع کر دیتے ہیں. آج ہی دن میں بات ہو رہی تھی، جو میں نے کل چند جگہ بتائی تھی، یہاں غصہ کرنا واجب ہے، مقدسات دین کی توہین ہو تو واجب ہے، جہاں مالی خرد برد ہو غصہ واجب ہے، انہیں جگہوں میں ایک جگہ جہاں بدعتوں کو پروان چڑھایا جائے. بدعت یعنی دین سازی، یعنی کوئی چیز جو دین کا حصہ نہیں انسان اسے دین سمجھ کر انجام دے. فرض یہ آنا تو وہ نہیں ہے، بہت اچھی بات ہے. اگربتی آپ نے روشن کر لی، اگربتی روشن کرنے میں کوئی تو بات نہیں،
लेकिन अगर फर्ज कीजिए आपके जहन में ये बात बैठ जाए कि जब तक अगरबत्ती रोशन नहीं हुई नजर और फातिहा कंप्लीट नहीं, उसी को कहते हैं बिदअत। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इसी को कहते हैं बिदअत। हमें सर्रा बराबर दीन में अपनी तरफ से कोई तहरीक का हक नहीं है। सुनिए गलवा क्या कहते हैं, इमाम ने एक रास्ता उन्हें तैयार किया, खतूत लिखे हैं और खत जाहिर है हालात अच्छे नहीं थे। रिवायत कहती है मौला ने अपने कासिम को खत दिया, एक डंडा दिया, डंडे के दरमियान जो होल था उस होल में इमाम ने काबत रखा, कहा ले जाओ मेरे फला चाहने वाले को ले जाकर दे कराओ। हालात कितने संगीन, कासिम लेकर चला। रवायत कहती है रास्ते में उसकी सवारी बैठी, रोजो मुझे उसने उसी डंडे से अपनी सवारी को जर्ब लगाई, वो डंडी टूट गई। जैसी डंडी टूटी दरमियान से खत निकला, लेकर मौला के पास आया, मौला उस डंडी से ये खतूत निकले। इमाम अस्करी फरमाते हैं तुम्हें किसने इजाजत दी थी कि उस डंडी से तुम अपनी सवारी को जर्ब लगाओ। इस हद तक भी हुक्म इमाम में अपनी तरफ से कोई चीज दाखिल करने की इजाजत मजहब नहीं देता है। हमारे यहाँ कितनी चीजें दाखिल कर दी गई, कितनी चीजें निकाल दी गई, कितनी चीजें खुद साख्ता तीन बन करके आ गई और कोई नहीं बोलने वाला। पैगंबर फरमाते हैं एदा दहरतिल बेदाउ फी उम्मती फलयुज़हिरिल आलम इल्मा वमन लम यफअल ज़ालिक फअलैहि लअनतुल्लाह। जब बिदातें सब चलकर बोलने लगे तो आलिम की जिम्मेदारी है कि अवाम को आगाह करे, और अगर कोई आलिम ऐसा नहीं करता है तो ऐसे आलिम पर अल्लाह की लानत। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। कितनी मसले है तो सामने उठ करके मौलवी साहिबान बैठ जाते हैं, हकायक से हम अपने जवानों को, नौजवानों को, अपने घर वालों को, अपने समाज को आगाह नहीं बना पाते। इमाम ने एक रास्ता और इख्तियार किया, वो रास्ता क्या है, इमाम जमाना के जरिए कमसीनी में मसाइले शरिया के जवाब दिलवाए, रुकू में शरिया को कलेक्ट करने को कहा। रवायत कहती है मौला के पास एक गुरु आया है, मसाइल पूछे और फिर उन्होंने थैलियां निकालनी शुरू की। तवज्जो कीजिएगा, अगर फम्स की पाबंदी नहीं हो मजालिस से अदा कर रहे हैं तो सोचना पड़ेगा ये मजालिस से अदा आया सही है या नहीं। इमाम जमाना एक थैली से आठ सिक्के निकालते हैं और निकालने के बाद कहते हैं ये मेरे फला चाहने वाले को ले जाकर दे देना, और कह देना हम अहले बैत को हराम पैसा नहीं चाहते। वापस भिजवा दिया, नहीं आप दौर इमाम कासिम को पढ़िए, आने वाला आ रहा है, हत्ता बीबी शकीका का रसेला पढ़िए, चंद दिन हम रह गए थे। इमाम मूसी कादिम ने बीबी शकीका की उस मामूली सी रकम को कबूल कर लिया, कफन भेजा और लिखकर भेजा जब दुनिया से रुख्सत होगी तो नमाज जनाजा मैं खुद पढ़ाऊंगा। लेकिन एक इंसान जो ये सारी चीजें लेकर आया था, चूंकि इमाम का चाहने वाला था, मसलन फर्ज कीजिए 1800 रुपए थे, उसने कहा 1800 को चलो 2000 कर ले, 200 रुपया उसने अपने भाई की जेब से निकाला, इमाम ने उस 200 रुपए को वापस कर दिया, जो तुम अपने भाई की जेब से लेकर आए ले जाकर उसे वापस कर देना। वाह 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 वाह, इमाम को प्योर माल चाहिए, किसी भी तरह का कोई गलत माल इमाम में मासूम की बारगाह में कबूल होने वाला नहीं है। दो बातें और पेश कर, इमाम का काम क्या है, रहमत सूत्रा कब शुरू हुई, इमाम अस्करी की शहादत के बाद सन 260 से, कब खत्म हुई सन 329 में। नवाब अरबा कौन है आप जाकर के पढ़ लीजिए, उस्मान इब्ने सईद, मोहम्मद इब्ने उस्मान, हुसैन इब्ने रौ, अली इब्ने मोहम्मद समरा। अलबत्ता इस दरमियान इमाम के कुछ नायबीन आम है, मसलन कासिम इब्ने आला कहां है, अज़रबैजान में। आप सोचिए हम और आप हर साल लिखते हैं अरीजा और फिर शेर गुनगुनाते हैं, अरीजे में अगर फुरकत की सारी दास्तान लिखूं सुलग उठे गदरिया आग लग जाएगी पानी में। वाह वाह वाह, कभी सोचा इमाम का कोई एक जवाब, कोई एक बात, कोई इमाम सलाम था, आप तवज्जो कीजिएगा। इसका मतलब ये नहीं कि हम कहना शुरू करते हैं हमारे ख्वाब में इमाम आते हैं, बहुत सारे ऐसे अफराद उठे जिन्होंने दौरे गैबत में हता महरमियत का दावा किया है। वाह वाह, बहुत सारे ऐसे अफराद उठे, आप तवज्जो कीजिएगा। इमाम अस्करी के कामों में या दीगर मासूमी और इल्म अथार के कामों में एक काम है तफसीर कुरान को बयान करना। मसलन रिवायत क्या कहती है, हाकिम वक्त खलीफा वक्त चोर पकड़ के लाया गया और हाकिम वक्त से कहा जाता है
जरा सरकार ये बताइए इसका चोर का हाथ कहां से कटेगा? कुरान कहता है अस्सारिक वस्सारिका तो फक्त वैदिया, चोर हो या चोरी करने वाली औरत हाथ काटा जाए। हाकिम बाबा इल्म से कोसों दूर, बाबे मतलब इल्म से कोई रिश्ता नहीं। उलमा से पूछा जाए, उलमा भी वो जो बाबे मदीनतुल इल्म पर गोशाचीनी करने वाले नहीं थे, चापलूसी दरबारी उलमा, कोई कहता है कराई से, कोई कहता है कोइनी से, कोई कहता है शाने से, कहानी ले जाए जाए उसी दरवाजे पर जहाँ इल्म की सारी गुत्थियां। आठ वर्ष का बच्चा आगे बढ़ता है, कहता है कुरान का बास हिस्सा दूसरे बास हिस्से की तफसीर करता है, जहां परवरदिगार ने यह ऐलान किया है कि चोरी करने वाले का हाथ काटा जाएगा, वहीं परवरदिगार ने कुरान मजीद में ऐलान किया अन्नल मसाजिद लिल्लाह आजाए सजदा खुदा से मखसूस है, आजाए सजदा साथ है पेशानी, ये दोनों हथेली। मैं यही पर एक मसले शरीफ बयान करूं, मैं नमाज जमात में शरीफ हुआ हूं, मामूलन बहुत सारे अफराद गफलत में सजदा यूं करते हैं, जैसे मातम करने का एक अंदाज क्या है, पूरा हाथ आकर के पड़े, एक तरीका क्या है ये, जाहिर है पूरी हथेली तो हमारे सीने पर जानी रही है, आजाए सजदा में चूंकि हथेली शामिल है लिहाजा ध्यान देना चाहिए कि जमीन पर इसका टीका होना जरूरी है। अगर कोई इंसान ऐसे सजदा कर रहा है तो सजदा सही नहीं है। आजाए सजदा में पेशानी, दोनों हथेली, दोनों घुटने, पैर के दोनों अंगूठे, कहा जहां मालिक ने यह ऐलान किया है कि हाथ काटा जाएगा, वहीं परवरदिगार ने यह भी कुरान में कहा है कि आजाए सजदा अल्लाह से मखसूस है, किसी बंदे को तसर्रुफ का हक हासिल नहीं है, लिहाजा इसकी उंगलियां काटी जाएंगी बस। वाह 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 वाह, आकर के कुरान मजीद की तफसीर को बयान किया। वाह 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 वाह, इमाम का काम है मकतब की पासवानी करना, मजहब की पासवानी करना। आप आज से 500 साल पहले जब उस्मानी दौर खिलाफत था, सरपड़ के लिखे अल्लामा मजलिसी ने लिखा है बहरे में आज हमारी तादाद कितनी है, आज हम तकरीबन 65-70-80-85% 20-25% है, सुन रहे 500 साल पहले भी क्या यही था? नहीं, उस वक्त हम थे 20%, वो थे 80%। मकतब की पासवानी कैसे की है मेरे अजीजों, तवज्जो कीजिएगा। हाकिम वक्त बादशाह के सामने वजीर अनार लेकर आया, सबका सुना हुआ वाक्य होगा, अनार पर लिखा हुआ है अन्ना वा अबा बकर वा उमर वा उस्मान वा अली खलीफत रसूलिल्लाह, अबू बकर उमर उस्मान अली अल्लाह के रसूल के खलीफा हैं। बादशाह को समझ नहीं आया क्या मतलब, वजीर जरा चलाक था, चापलूस पसंद था, चापलूसी करने वाला था, फौरन कहता है बादशाह सलामत ये कुदरती तौर पर अनार पैदा हुआ है, हम शियों को बुलाएंगे और उनसे कहेंगे देखो ये है कुदरत का ऐलान, अबू बकर उमर उस्मान अली अल्लाह के रसूल के खलीफा हैं, अगर तुम्हें हमारे मुल्क में रहना है तो एक शर्त है टैक्स देना होगा, वरना तुम्हारे मर्दों को असीर बना लिया जाएगा, तुम्हारी औरतों को कनीज बना लिया जाएगा। तो आज के दौर की सूरत हाल तो थे नहीं, ये वाले मुल्क साहब उधर जा रहे हैं, ये मुल्क साहब उधर जा रहे हैं, ये मुल्क साहब उधर जा रहे हैं, नाचिक उधर भाग रहा है, ये यहाँ के इमाम जमात इनका एक अलग सिलसिला है, उनका एक अलग सिलसिला है, नहीं बल्कि उस दौर में बहरैन को उलमा ने मीटिंग की, 10 अफराद का कमीशन बना, उन 10 अफराद ने अपने दरमियान से 3 अफराद को सिलेक्ट किया और सबने तय किया रात की तारीकी में सहरा में जाएंगे, इमाम जमाना से गुफ्तगू करेंगे, आपके मकसद पहले दिन आलिम जाता है मुलाकात नहीं, दूसरे दिन आलिम गए मुलाकात नहीं, तो क्या हिम्मत हार गए? नहीं, तीसरे दिन शेख ऐसा गए, निश्चय से गुजर चुकी है, बार बार गुफ्तगू कर रहे हैं, अचानक एक नकाब डाले हुए नूरानी शख्सियत, क्या कहना है तुमसे क्या मतलब, इमाम जमाना निगाहों के सामने लेकिन चूके पहचानते नहीं, तुमसे क्या मतलब, आने वाला कहता है मैं साहेब जमान, अब इनकी आंख खुली, अगर आप साहेब जमान हैं तो बताने की क्या जरूरत है, कहा याद रखो तुम्हें जवाब मैं दे रहा हूँ, जाकर के बादशाह से कहना कि इस सवाल का जवाब हम तुम्हें तुम्हारे दरबार में नहीं देंगे बल्कि वजीर के घर में देंगे, और वजीर के घर में भी फना हुजरे में जाकर के देंगे, जब हुजरे में पहुंचोगे तो एक गोशे में फला रंग का थैला होगा, उसमें साझा रखा होगा, साझा निकालना और ऐलान कर देना जितने नाम लिखे थे सब मिट गए, सिर्फ 3 नाम बाकी रह गए, अल्लाह का नाम बाकी रह गया, अल्लाह के रसूल का नाम बाकी रह गया, वलीउल्लाह अली मुर्तजा का नाम बाकी रह गया, सलावत भेजिएगा।
محمد و آل محمد. इमाम के कामों में ये काम है, इमाम का काम है मकतब की पासवानी करना, इमाम का काम है मसाइल शरिया का जवाब देना. मसाइल शरिया आप सोचिए, 5G का दौर है, न जाने किस किस किस्म की फिल्म आ गई है, न जाने कैसे कैसे गेम आ गए हैं, न जाने कौन कौन सी शेयर मार्केट है. जवान चाहता है शेयर मार्केट में पैसा लगाना, किससे पूछे, मौला से तो राबता नहीं है. गुनाहों के इतने पर्दे निगाहों पर हायल है कि इमाम से मुलाकात का कोई चांस ही नहीं. ऐसे ही मौके पर यह कहा गया था कि उलमा फुकहा मुज्तहिदीन महाराज इमाम से राबता करो ताकि तुम दर दर की ठोकर न खाओ और जाकर के अपने मसाइल शरिया का हल मालूम कर लो. ये फुकहा, ये मराजे, ये मुज्तहिदीन, ये उलमा, ये वाइजीन, ये मुबल्लिगीन तुम्हारी मुश्किलात को हल करने वाले. बस एक आखिरी बात, बात को खत्म कर रहा हूं, वक्त भी खत्म हो गया है. देखिए इस दौरे गैबत में जो एक सच्चे, बहुत सारी बातें रहेंगी. अभी मैं किसी यहां फर्ज किए कि भाई जो हमारी आवाम और यहां हमारा मजमा है, मतलब कुछ बच्चियां भी हैं, खवातीन भी हैं, हो सकता है कोई एक अच्छा आर्टिस्ट भी आपके अभियान जिसकी कला बहुत अच्छी, जिसकी आर्ट बहुत अच्छी. मैं अगर उससे कहूंगी भैया जरा एक ऐसे शख्स की तस्वीर बनाओ जो किसी का इंतजार कर पाओ, तो तस्वीर कैसे बनाएगा? मिसाल के तौर पर उंगलियां ऐसे रखी हुई हैं, मुरझाया हुआ चेहरा है और इंसान बैठा हुआ है. तो क्या हमें और आपको इमाम जमाना का वैसा इंतजार करना है जैसे हम शाहजहां पर रेलवे स्टेशन पर दिल्ली जाने वाली ट्रेन का इंतजार करते हैं? क्या हमें और आपको जैसे हम और नासिर भाई वगैरह यहाँ रात में बैठ करके लाइट का इंतजार कर रहे थे कि अब लाइट का वैसा इंतजार करना है? नहीं मेरे हजूर, याद रखिए इंतजार नाम है हाकिमियत कुरान पे ईमान रखने का. क्या कहने वाले, तकवा इंतजार यानी पासदारी फिक्र अकीदा. यही वजह है कि जब हमारे और आपके चौथे इमाम सैयदुस्साजिद मौला इमाम सज्जाद अबू खालिद काबुली से कहते हैं या अबा खालिद इन अहल ज़माना गैबत ही अफ़ज़ल मिन अहल कुल ज़मान. ऐ अबू खालिद काबुली, उस दौरे आखिर में जिंदगी बसर करने वाले हर दौर के अफराद से बेहतर है. यही दौर जिसमें हम और आप वा, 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 हर दौर का मतलब सोचे समझे आप, दौरे पैगंबर, दौरे अमीरुल मोमिनीन, दौरे इमाम हसन, दौरे इमाम हुसैन, दौरे इमाम सज्जाद, इमाम वाकिर, इमाम सादिक, इन तमाम मासूमीन के अदवार में पाए जाने वाले शियों से बेहतर कौन? हम और आप. लेकिन शक क्या है? अल कायलीन बिइमामते वल मुंतज़रीन लिअम्रे, जो उनकी इमामत के कायल हो और उनके ज़ुहूर का इंतजार करने वाले हों. रिवायत कहती है कि नबी खातम साहब के दरमियान बैठे हुए हैं, पैगंबर ने कहा आईना इख़वानी, कहां है मेरे भाई? सब ने अपने हाथ को उठा दिया. पैगंबर ने कहा नहीं, तुम मेरे भाई नहीं हो, अंतुम अस्हाबी, तुम मेरे अस्हाब हो. और अस्हाब की कई किस्म है, सारे अस्हाब जन्नती नहीं है. बिल्कुल उसी तरह जैसे अमीरुल मोमिनीन के बाद अस्हाब वो हैं जो इत्तला में तो अच्छे थे, इंतहा में इतने बुरे हुए कि नहरवान जैसी जंग अमीर खैरात ने लड़ी है. अंतुम अस्हाबी, तुम अस्हाब हो. सबने दस दिन जोड़ लिया, ग्यारह सुनो फिर आपका भाई है कौन? सुनिएगा रिवायत क्या कहती, कितनी खूबसूरत रिवायत है. पैगंबर फरमाते हैं मेरे भाई वो लोग हैं जो आखिर उस जमान में सफेदी पर स्याही में ईमान रखते होंगे. यानी उन्होंने अपनी निगाहों से अपने इमाम को नहीं देखा होगा, सिर्फ कागज के सफात पर लिखी हुई. मुझे लखनऊ पहुंचना है, वरना मैं भी और पढ़ता, लेकिन एक घंटा 10 मिनट तकरीबन हो गया, इससे ज्यादा गुंजाइश है. रब करीम की बारगाह में दुआ करते हैं महबूब,
हमारी जिंदगी के हर हर पल को ऐसा बना दे कि हमारे इमाम के आने की राहें हमवार हो सके। करीम परवरदिगार वास्ता है मोहम्मद और आले मोहम्मद का हमारे इमाम के ज़ुहूर में दाखिल फरमा। महबूब हमें वैसा बना दे जैसा तू हमें देखना चाहता है। करीम परवरदिगार हम जब तक जिंदा रहें कुरान और अहले बैत से हमारी वाबस्तगी रहे और आखिरत में अहले बैत की शफाअत हमारे शामिल हाल फरमा। हमारे ये बुजुर्ग वाकई में हमारे पास जवान असल मुझे देखते थे अपनी जगह से उठते नहीं थे, लेकिन यहाँ पर हमारे चचा बैठे हुए हैं। जब जब जिस जिस दिन मैं मजलिस में आया हूँ इस बुजुर्गी में तो उम्र 70-80 साल है, मुझे आता हुआ देखा और अपनी जगह से ये उठ गए हैं। खुदाया इन बुजुर्गों का साया तादे हमारे सरों पर सलाम बनाएगा। याद रखिएगा बुजुर्गों का एहतराम कीजिए। मासूम की हदीस की रोशनी में बुजुर्ग की मिसाल अपने उम्र में वही है जो एक नबी की मिसाल उसकी अपनी उम्मत में। वाह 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 सुभान अल्लाह। से मैं मसला जरूर पेश करना चाहूँ, कहाँ से शुरुआत करूँ इसका मसला। आपको सोचिए इन 10 दिनों में हमसे पहले बरादर शारिफ साहब थे, मैं आज हुआ आपकी हिम्मत में, कितना मसीह हमने पढ़ा, कितने मसाए पढ़े, कितने आंसू हुआ है। मैंने अर्ज किया था मुसलसल रोना ये हमारे और आपके बस की बात नहीं है। आंसू खुश हो जाते हैं, कमर में दर्द होने लगता है, मुसलसल रोना तो सही है सच्चा। इमाम सच्चा मुसलसल रोए न फकत इमाम सज्जाद, इमाम बाकिर, इमाम साजिद, हत्ता इमाम रज़ा। इमाम रज़ा की वसीयत तो ये है, इब्ने शबी फरदे शबी इन कुंत बाकियन लशिफ के जद की अल हुसैन, अगर कभी रोना चाहना तो मेरे जद हुसैन का इन्नहु रहूं दो बेहा कल कर्ष, मेरे जद हुसैन को वैसे जिद किया गया जैसे यूसुफ किसी ने जवाब किया था। क्या मतलब ये है कि हुसैन मजलूम करबला को पानी पिलाकर मारा गया जैसे गुस्बन को पानी पिलाया जाता है फिर जिद किया जाता है। मौला ने फरमाया था नहीं, जब एक कस्साब गुस्बन को जिब करता है तो गुजरने वाला रास्ता से गुजरता है, कोई बढ़ करके टोकता नहीं क्यों जिब कर रहे हो। मेरे जद मजलूम को करबला में मारा जा रहा था, कोई एक ना था जो आगे बढ़कर कहता ये नमसे रसूल ये मुझे का खुदा। पेश करूं आपके सामने, देखिए दो मखामात हैं जहां इमाम हुसैन की सवारी होती है। बाबा जना जिसका नाम है तो करबला इमाम हुसैन पहुंचे हैं तो इमाम हुसैन का घोड़ा आगे नहीं बढ़ता, 6 सवारियां बदली इमाम हुसैन ने। और फिर इमाम अली मकाम ने फरमाया था खैमे नज़्ब कर दिया जाए, यही वो जगह है जहां अकबर मारा जाएगा, यही वो जगह है जहां मुकद्दरात इस्मत व तहारत के सरों से चादरें छीनी जाएंगी, यही वो जगह है जहां हमारे बच्चे मारे जाएंगे, यही वो जगह है जहां शहादतों का बाजार गर्म होगा, ये पहली वो जगह है जहां इमाम हुसैन का रहबार रुका है। एक वक्त और याद दिलाओ असर आशूर जब हुसैन ये कहो तना है मां जाए हुसैन से जैनब खुदा हाजिरी कर चुकी है और आखिरी रुखसत के बाद मजलूम करबला इमाम हुसैन अपने रहबार पर सवार हुए हैं, रहबार आगे नहीं बढ़ता है। और जब रहवार आगे नहीं बढ़ रहा है तो इमाम हुसैन ने यही तो कहा था ए मेरे सुलझना इतने बाबाफा साथी ए मेरे बाबाफा घोड़े ये आखिरी जहमत है मुझे मालूम है बहुत थक गए हो। अब जो अपनी जबान में बेजबानी में इशारा किया तो इमाम मजलूम करबला ने क्या देखा, 4 बरस की कमसिन बच्ची सकीना सुमे अस्पा से लिपटी हुई है, ए मेरे बाबा के बाबाफा घोड़े मेरे बाबा को करबला के मैदान में ना ले जा, जो गया है वो वापस नहीं आया है। मजलूम करबला उतरे हैं गोसान होकर अपने सीने से लगाया है और फिर बच्ची के कान में कुछ ऐसी बात कही है कि बेटी ने खुदा हाफजी की इमाम हुसैन मैदान का, मैं एक जुमला पेश करना चाहता हूँ, यही इमाम हुसैन का घोड़ा जो इमाम को मैदान करबला में लेकर गया है, बाद शहादत जब मैदान करबला से वापस आया है सकीना की निगाहें अस्पे बाबा पर पड़ी तो एक जुमले का हल सुक या अभी हम कतलू हो दशाना, अरे मेरे बाबा के बाबा घोड़े ये बता दे वक्त में शहादत मेरे बाबा को पानी मिला था।
اعلیٰ حضرت ابو عبداللہ بن حسین. بس دو منزلیں اور سن لیجیے بات کو میں نے تمام. آپ سوچیے میں گزارش کروں گا اگر دو بھائیوں کے درمیان اختلاف ہے تو آئیے قسم کھائی جائے سرکار وفا کی ابو الفضل العباس کی قسم کھا کے کہتے ہیں ہم نفرتوں کو ختم کریں. چند جنازے جنہیں مظلوم کرونا نے اٹھایا ہے اور ابو الفضل العباس کا جنازہ ان میں سر فہرست. جب جناب عباس کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں اور گٹے ہوئے بازوؤں کو دیکھا ہے, ابا کے دامن کو پھیلایا, ایک شانے کو اٹھایا دوسرے شانے کو اٹھایا, آواز بجی ماں کا تفر یہ بلند سہارا, اے فرزند زہرا کیا کر رہے ہو, حسین نے سر کو پیٹ لیا تھا بھیا تمہارے بعد اما فاطمہ کا نام. ارے مقتل میں لیا جا رہا ہے حسین کسی طرح پہنچے ہیں. ساری چیزیں آپ کے سامنے نہیں پیش کرنا ہے. ہاں اس موقع پر امام مظلوم کربلا نے ایک تمنا ظاہر کی, پوری زندگی عباس تم نے مجھے اپنا آقا کہا مولا کہا, ایک مرتبہ بھائی ہے بھائی نے بھائی کو بھائی کہا, روح قبض انصری سے پرواز کر گئی. امام حسین نے عباس کے درازے پر اپنے کو گرایا, آواز دی بھیا تمہارے مرنے سے میری کمر ٹوٹ گئی. یہ ایک جنازہ ہے جو بڑا دشوار تھا امام حسین کے لیے, ایک جنازہ علی اکبر کا جنازہ ہے. جب میں نے مسائل پیش کیے علی اکبر کا جنازہ جوان کا جنازہ ہے, بعض علماء نے بیان کیا یہ علی اکبر کا جنازہ واحد جنازہ ہے جسے اٹھانے کے لیے زینب مقتل تھکا گئی. بھیا علی اکبر کا جنازہ تم سے نہ اٹھے گا. ایک جنازہ اور, وہ جنازہ ہے علی اصغر کا جنازہ. ظاہر سب سے کم سن مجاہد ہے لیکن جنازہ اتنا سنگین ہے کہ امام حسین اپنی آغوش میں بچے کو لے کر کبھی آگے بڑھتے ہیں کبھی پیچھے ہٹتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. رضم بقضائی ہی و تسلیم الامرے. ہاں ایک جنازہ اور ہے, وہ جنازہ ہے جناب قاسم کا جنازہ. گٹری میں جنازے کو لے کر آئے ہیں, ساری بیویوں میں بوہرا مچا, فروا نظر نہیں آ رہی ہے. کہاں ہے بھابھی فروا؟ خدا کی بارگاہ میں سجدے معبود میں سرے نیاز کو جھکا کر کہہ رہی ہے خدایا تیرا شکر تو نے میری قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا. بھابھی فروا کو جناب زینب لے کر آئی ہے. امام حسین سے ایک مطالبہ کیا ہے آقا, بس اتنی گزارش ہے میرے لال قاسم کا خون آلود کرتا میرے سپرد کر دیجئے. جناب فروا کے سپرد وہ کرتا کیا گیا, یہ سامان لوٹا گیا. شام میں جب سامان لوٹا ہوا واپس ملا ہے, وہ قاسم کا لباس بھی فروا کو ملا, اپنے سینے سے لگایا. یہ راہ ہے کربلا سے ہوتا ہوا قافلہ جب مدینے پہنچا ہے, جناب فروا نے آواز دی میرے ناطے کو پہلے جنت البقیع لے کر جایا جائے. بقیع میں قبر امام حسن پر اپنے لال قاسم کے وہ تو مظلوم کربلا کے جنازے کے ساتھ کیا ہوا. ذرا سوچئے جب جناب مختار کے پاس ارمرہ کو لایا گیا ہے تو ارمرہ کیا کہتا ہے, ارمرہ کہتا ہے مختار ایک تیر سے میں نے نشانہ لگایا, حسین کے سینے میں پیوست ہوا تو حسین کی کمر کو توڑتے ہوئے باہر نکل گیا. بس آخری جملے ہیں یہ تیر لگنا تھا کہ حسین گھوڑے پر جاتے ہیں کبھی لا واللہ لا واللہ زہرا آگے بڑھ جاتی ہے. اے میرے بیٹے حسین آ جاؤ میری آغوش میں. کبھی رسول آگے بڑھ جاتے ہیں لیکن امام کا ایک جملہ اے نانا رسول خدا یہ میں